देखो दोस्तों, कमाल का आइडिया। इस वीडियो में आइडिया तो अच्छा दिया है, मगर बात तो यह है कि इनके गले में बांधेगा कौन। इनके गले में बांधने का भी एक बहुत बड़ा मुश्किल काम है यार, वो कौन करेगा। आइडिया तो बाकी में बहुत कमाल का है, मगर भाई इनके गले में जो बांधेगा उसके लिए भी तो कलेजा चाहिए। और दौड़ते हैं भाई, बहुत दौड़ते हैं भाई ये। भाई कमाल का है आइडिया यार भाई।